आपका स्वागत है गाइस। आपके लिए लेकर आऊं दिवाली का मस्त ऑफर। जी हाँ दोस्तों, दिवाली का मस्त ऑफर, बम्पर ऑफर दोस्तों। एक गन ये है, एक गन ये है, साथ में 2 साउंड कोर मिल रहे हैं दोस्तों। वेबसाइट का लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। दिवाली पे पटाखे छुटाने से बढ़िया भाई ये छुटाओ, पूरा मजा आता है। जैसे कि आपने वीडियो के स्टार्टिंग में देखा, कुछ इस तरह की साउंड आने वाली है। इस गन की भी वेट होने वाला है 450 ग्राम। इस वाली गन का मैं आपको खोल के दिखा देता हूँ। फुल्ली मेटल बिल्ड, खराब नहीं होने